Hello everyone, welcome back to my channel Kids Education. In today's video, I am going to explain you the chapter 6 of your New Mulberry Class 3 Mulberry English book. The chapter name is Tucket the Bucket. इस चैप्टर के जो ऑथर है वो है कुजहाली मैनियकेवल. ओके. और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये बोल देना चाहती हूँ कि आप अगर मेरे चैनल पे पहले बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा. तो हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं. ये जो चैप्टर है वो एक गार्डन बकेट के ऊपर है. गार्डन बकेट मतलब कि गार्डन में काम आने वाला एक बाल्टी जिसका नाम है टकेट. Tucket was the saddest bucket in the world. He had once been a garden favorite. The gardener used to swing him by his strong handle as he went to fetch water. What a good bucket this is, he said. टकेट जो था वो दुनिया का सबसे ज़्यादा उदास रहने वाला बाल्टी था, यानी बकेट था. वो एक वक्त में पहले कभी गार्डन का फेवरेट बकेट हुआ करता था. जो गार्डनर था यानी जो माली था वो उसे उसके स्ट्रॉन्ग हैंडल से, बकेट में एक हैंडल होता है आप सबने देखा होगा, उससे वो उसे उठाता और पानी भरने जाता था और वो उसे झूला झुलाया करता था. तो वो हमेशा ये बोलता था कि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा बकेट है. गार्डनर ऐसा कहा करता था पहले. बट एज टाइम पास्ड टकेट द बकेट ग्रीव अ होल. सडनली ही वॉज यूजलेस. वॉट गुड इज़ अ बकेट विथ अ होल. लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता रहा टकेट द बकेट के अंदर एक होल आ गया. ओके, टकेट के अंदर एक होल आ गया और वो अचानक से यूज़लेस हो गया. अब उसका कोई काम नहीं था. और एक बकेट का क्या काम है अगर उसमें कोई होल रहे तो. होल वाले बकेट से आप क्या कर सकते हैं. टकेट वॉज टॉस्ड इन टू द कॉर्नर ऑफ द गार्डन. ही वॉज लेफ्ट आउट इन द रेन एंड द सन एंड ही बिगैन टू रस्ट. टकेट को गार्डन के कॉर्नर पे कोने पे फेंक दिया गया और उसे सूरज और बारिश की मार झेलनी पड़ती और उस पर धीरे धीरे पानी पड़ने की वजह से जंग भी लग गया था उसके बॉडी पे. आई शुड थ्रो दैट बकेट अवे, द गार्डनर मटर्ड एज ही ट्रिप्ड ओवर टकेट. गार्डनर ने अपने खुद से ये बोला कि मुझे इस बकेट को अब फेंक ही देना चाहिए. ऐसा कब उसने कहा, जब वो टकेट से टकराकर गिर गया. Tucket did not want to be thrown away. He felt very sad. His good friends tried to cheer him up. The squirrels set him back up when he fell over, and the birds cheerfully flapped about him. Be happy, Tucket, they chirped. Tucket really tried to be happy, but it was very, very hard. टकेट जो है वो कभी भी ये नहीं चाहता था कि उसे फेंक दिया जाए. उसे बहुत ज़्यादा बुरा महसूस हो रहा था. और गार्डन में जो उसके अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे दोस्त थे उन्होंने उसका मूड ठीक करने की कोशिश की. जो स्क्वायरल्स यानी गिलहरियों ने उसे खड़ा किया दोबारा से जब वो गिर गया था. और चिड़ियों ने यानी पक्षियों ने जो उसके आसपास आकर अपने पंख को बार बार फैलाया और उन्होंने उससे कहा चहचहाते हुए कि तुम खुश हो जाओ टकेट, उदास मत हो. टकेट भी खुश होना चाहता था, लेकिन ये बहुत मुश्किल था ये जानने के बाद कि अब जो गार्डनर है वो उसको अब फेंक देना चाहते हैं. वन डे अ लिटिल गर्ल रैन थ्रू द गार्डन एंड स्टॉप्ड इन फ्रंट ऑफ टकेट. परफेक्ट, शी सेड हैप्पीली एंड पिक्ड हिम अप. तो एक दिन की बात है कि एक छोटी सी लड़की जो है वो गार्डन में दौड़ते हुए आई और वो आने के बाद टकेट के सामने रुक गई और उसने कहा परफेक्ट, यानी कि ये सबसे ठीक है. और उसने ये खुशी से कहते हुए उसे अपने हाथ में उठा लिया. इज़ दिस योर्स, शी आस्क्ड द गार्डनर. यस, ही रिप्लाइड. दिस ओल्ड बकेट इज़ माइन बट यू कैन हैव इट. उसने गार्डनर से पूछा कि क्या ये आपका है. गार्डनर ने कहा कि हाँ ये तो मेरा है, लेकिन अब ये पुराना हो चुका है और तुम्हें अगर ये चाहिए तो तुम इसे ले जा सकती हो. Soon Tucket found himself blinking and spluttering under the garden hose. The girl was cleaning him. He felt heavy chunks of rust fall off and he felt quite cheerful. टकेट के अचानक से नज़र पड़ती है कि कोई उसके ऊपर
तेज़ी से पानी फेंक रहा है गार्डन होज से, यानी मोटे से पाइप से। और उसने अपनी पलकें झपकाई और उस छोटी सी लड़की ने उसे साफ किया था। वो उस पर पानी डाल के उसे साफ कर रही थी, और जब वो उसके ऊपर पानी डाल रही थी तो जंग के जो बड़े बड़े टुकड़े थे वो उसके बॉडी से गिरने लगे और उसे बहुत खुशी महसूस हुई। Oh, you already have a big hole at the bottom, said the girl as she peered inside. Even better. Tucket could not believe what he had just heard. She wanted a bucket with a hole. तो उस लड़की ने आके उसके ऊपर झांका, और जब वो उसने अंदर झांका तो उसके बाद उसने कहा कि तुम्हारे बॉटम पे, यानी तुम्हारे नीचे के तरफ तो एक बहुत ही बड़ा सा होल है, ये तो और भी अच्छी बात है। डकेट को इस बात को सुन के वो हैरान रह गया, उसे यकीन नहीं हुआ कि वो क्या कह रही है। और वो हैरान रह गया कि उसे एक ऐसा बाल्टी चाहिए था जिसमें एक छेद हो, यानी एक होल हो। द गर्ल टुक टकेट टू द वरांडा. She filled him with dark brown soil and planted a tiny rose inside. This is a baby rose, she said to Tucket. Now she is ours. You must help me take care of her. Tucket was happy. तो उसके बाद उस लड़की ने टकेट को वरांडा में रख दिया, और उसने उसके अंदर डार्क कलर के ब्राउन मिट्टी डाली और उसमें एक छोटा सा गुलाब का पौधा लगा दिया। और उसने टकेट से कहा कि ये एक बेबी रोज़ है, ये एक छोटा सा रोज़ है, और अब ये तुम्हारी और मेरी, यानी हमारी है, और हम तुम्हें मेरी मदद करनी कि इसका ख्याल रखने में। टकेट बहुत खुश था। He straightened himself up proudly as the girl finished planting. She carefully placed Tucket in the best spot of the veranda. It was a cozy corner protected from the wind and the rain. और टकेट इस बात को सुनने के बाद बहुत ज़्यादा प्राउड भी फील कर रहा था, और उसने अपने आप को सीधा कर लिया बिल्कुल। और उस लड़की ने टकेट को वरांडा के सबसे अच्छे जगह पर रख दिया। वो एक बहुत ही आरामदायक कोना था जहाँ पे ना हवा आ रही थी और ना ही बारिश। टकेट winked and smiled at his friends in the garden. Look, I am taking care of this little rose, he said. टकेट जो है मुस्कुराते हुए अपने दोस्तों को देखता है गार्डन में, और उनसे कहता है कि देखो, मैं इस छोटे से रोज़ का ख्याल रख रहा हूँ। He said, We are very happy for you, Tucket, chattered the squirrels and the birds chirped happily. और स्क्वेरल्स और बर्ड्स ने कहा कि हम भी तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा खुश हैं। टकेट टेक्स ग्रेट केयर ऑफ द रोज. द गर्ल विजिट्स हिम एवरी डे and so do his friends. He is now the happiest bucket in the world. टकेट अब उस रोज़ का बहुत अच्छे से ख्याल रखता है, और वो लड़की भी हर दिन उसके पास आती है और उसके दोस्त भी उससे मिलने आते हैं। अब वो इस दुनिया का सबसे खुश रहने वाला बकेट बन चुका है। So this is the end of the video. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you.